हेलो, हाय, गुड मॉर्निंग। अभी पिछले 3-4 दिनों से काफ़ी बारिश हुई है और बहुत ज़्यादा बर्फ़बारी भी हुई है, जिसमें कि बहुत सारे ज़िला बिहार में प्रभावित हैं। बिहार के बाहर भी बहुत सारे इलाके प्रभावित हुए हैं, बहुत सारे राज्य प्रभावित हैं। किसानों को बहुत नुकसान पहुंचा है। किसान काफ़ी परेशान हैं, काफ़ी दुखी हैं। उनकी फसलें बर्बाद हो गई हैं। गेहूं के फसल में जो बर्फ़बारी हुई है उससे फसलें बर्बाद हो चुकी हैं, किसान बर्बाद हो चुके हैं। बहुत ज़्यादा बर्बादी हुई है, किसानों को बहुत परेशानी है। वो किसान जो दिन रात मेहनत करते हैं और मेहनत करने के बाद खेतों में उगाते हैं अनाज, उनके ऊपर इस तरह की ओलावृष्टि हो जाने से काफ़ी उनको परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। तो मैं आपको अभी बिहार के कुछ इलाके में दिखाऊंगा कि फसलें कैसे किस तरह से गिरी हुई। यहाँ बर्फ़बारी नहीं हुई है, फिर भी मैं आपको दिखाऊंगा कि कहाँ पर फसलें गिर गई हैं। जो गिर गई हैं उनमें गेहूँ वगैरह का होना काफ़ी मुश्किल है, वो गेहूँ ख़राब हो जाता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, मैं लिए चलता हूँ आपको किसान के खेतों की तरफ। ये देखिए दोस्तों, ये फसल है गेहूं की। आप देख सकते हैं ये किस तरह से गिरा हुआ है गेहूं। ये जो इस तरह से आंधी पानी और तूफान जो आया है उसमें ये गेहूं पूरा गिर चुका है। आप देखिए किस तरह से गिरा हुआ है ये गेहूं, और गिरने के बाद इसमें ये लोगों के पैरों द्वारा रौंदा भी जा रहा है, जो कि ये गिर गया है। ये देखिए जो गेहूं गिर गया है उसका होना बड़ा मुश्किल है। आप देख सकते हैं कि फसल जो है वो बिल्कुल पकी हुई है। गेहूं की ये फसल जो है बिल्कुल तैयार है, बिल्कुल पकी हुई फसल है, और अब ये सिर्फ कटने की स्थिति में है। और इस तरह से कटने की स्थिति में जो ये गिर गया है, तो आप देखिए कि इसमें दाना नहीं हो पाएगा और ये बिल्कुल ही ख़राब हो गया। जो गिर गया गेहूं वो अब संभल नहीं पाएगा। और बहुत ज़बरदस्त फसल है, अच्छी फसलें हुई हैं, लेकिन तेज़ बारिश और हवा के कारण ये जो है सो जगह जगह पर गिर गया है गेहूं। और गिरने की वजह से आप देख रहे हैं कि किस तरह से सो गया है। तो इसको बड़ा किसानों को घाटा लग रहा है। जितनी अच्छी फसल थी, अगर ये फसल इसी हिसाब से कट जाती तो किसान बड़े खुश रहते, उनकी मेहनत काम आ जाती। लेकिन ये कहर बरपा है। आप देख सकते हैं किस तरह से ये देखिए गेहूं जो है तो ये इस तरह का दृश्य चारों तरफ है, चारों तरफ इस तरह का दृश्य है। गेहूं आप देख सकते हैं, इधर देखिए ये गेहूं खड़ा हुआ है, और इसमें ये देखिए ये पूरा सोया हुआ है। तो ये जो सो गया है ये गेहूं अब किसी काम का नहीं है, ये गेहूं अब बर्बाद हो गया। तो हमारे यहाँ फिर भी कम नुकसान है, लेकिन यूपी वगैरह में और दूसरे राज्यों में जो बहुत ज़्यादा नुकसान है, किसानों को बहुत ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। ये देखिए दिन रात की मेहनत, और उसके बाद जब फसल तैयार होने पर आई और फसल इस तरह से बारिश हुई, ऊपर वाले का कहर आया कि फसलें जो है सो वो बर्बाद होने लगी हैं। आप देख सकते हैं चारों तरफ सूखे हुए गेहूं लगे हुए हैं खेतों में, जो गेहूं कटने की स्थिति में है। हमारे यहाँ बहुत कृषि योग्य भूमि है जिसमें गेहूं की फसलें हैं। देखिए हमारे यहाँ फिर भी कम नुकसान है, लेकिन बहुत से राज्यों में नुकसान बहुत ज़्यादा है। तो हमारी भी दुआ है और आप भी दुआ कीजिए कि आंधी पानी गेहूं तक थोड़ा रुक जाए। बारिश से फ़ायदा कुछ हुआ है, मकई में इस समय जो फसलें लगी हुई हैं मकई की, उसमें कुछ फ़ायदा हुआ है। बारिश अगर हल्की होती
तो कुछ फ़ायदा होता, लेकिन बारिश ने तो अपना काम किया। बहुत ज़बरदस्त बारिश हुई और उस बारिश के नतीजे में हम आपको दिखा रहे हैं जो कि कितना नुकसान है गेहूं का। देखिए फ़ायदा इस मकई को है, ये मकई थोड़ा सा हरा हुआ है, लेकिन बर्फ़बारी से ही फ़ायदा नहीं है, बर्फ़बारी से ये भी बर्बाद है, ओलावृष्टि से इसको भी नुकसान है। फ़ायदा सिर्फ़ और सिर्फ पानी होने से है, ओलावृष्टि से किसी को फ़ायदा नहीं है सिवाय नुकसान के। देख सकते हैं मेरे चारों तरफ खेत में जो है गेहूं लगा हुआ है। देखिए ये गेहूं गिरा हुआ है, यहाँ पर कम ही दूर में है लेकिन गिरा हुआ है। तो इस तरह से जो गिर गई हैं फसलें, नष्ट हो गई हैं, उनका कोई हल नहीं है। और इसके लिए जो है सो हमारे नेता लोग और विधायक जो हैं उन्होंने सदन में, बिहार विधानसभा में शाहीन जी ने मांग भी रखी है कि इस ओलावृष्टि से जो नुकसान हुआ है किसानों का, इस पर ध्यान आकृष्ट करते हुए मुआवजा कुछ तय किया जाए और मुआवजा देना चाहिए। और ये ज़रूरी भी है, किसानों को अगर मुआवजा नहीं मिलेगा तो कैसे काम चलेगा।